अस्सलाम वालेकुम गाइस, नई लोकेशन आपका मुंतज़र है जी। ये है बिन टेंट्रम, एक खूबसूरत पहाड़ी है। चलें जी, इसका आज आप छोटा सा विज़िट करते हैं। बहुत खूबसूरत जगह है जी। जी रास्ता बहुत डेंजरस है जी। जिस बात के बारे में बताया गया रास्ते में आप देख रहे हैं जो ये है। हो जाती थी ना। देखें जी, अभी आवाज़ें निकाल रहे हैं बंदे, बहुत इंजॉय कर रहे हैं इस छोटी सी वॉक को। नहीं, आप बात नहीं करेंगे। नहीं, आपने कहा आप अब मोटर हो, इसका मतलब बताओ ना। रिलैक्स मोटर नहीं होता। हाँ,
जी गाइस, मैं पीछे रह गया पिक्चर बनाने के चक्कर में, लेकिन ये है कि सही है, इससे व्यू अच्छा आया है। सब आगे जा रहे हैं, हवा चल रहा है, कहाँ से होके हम जा रहे हैं वैसे तो पता नहीं चल रहा। और नीचे से रोड इतना आबर खाबर है कि पता चल रहा है। आबशारें गिर रही हैं और ये हमारे बंदे जो हैं हाँ जी, ये हम पहाड़ पर पहुंच गए, आप देख रहे हैं सारा बादल ही बादल है। नहीं, नीचे क्यों आ गए आप, ऊपर क्यों नहीं गए? वजह बताओ, वजह बताओ ना। 18+ ये वीडियो देखा, 18 के बगैर ना देखे। तो वो आगे बोल तो कुछ ना। कपड़े तो आने लगे। भाईजान हमारे आधे टीम की फट गई थी। अच्छा, तो फिर क्या हुआ? तो वापस आने पड़ा, मजबूरी पड़ गई। हमने सीने के लिए आगे धागा, सब कुछ हमारे पास था। अच्छा चलो ले जी गाइस जी, मैं आपको थोड़ा सा एक्सप्लेन करता हूँ। ऊपर वीडियो नहीं बन सकती थी क्योंकि ऊपर जो है ना फॉग बहुत ज़्यादा थी, और अब हम नीचे की तरफ आ रहे हैं क्योंकि कुछ क्लियर नहीं था, तो ज़ाहिर है फिर वीडियो नहीं बन सकती थी, तो हम नीचे की तरफ वापस जा रहे हैं। देखें गाइस, बादल नीचे से ऊपर आते हुए, हम काफ़ी हाइट में हैं इस वक्त, तो बादल जो है वो नीचे से बड़ा बेहतरीन नज़ारा पेश कर रहे हैं। और ये आगे ये देखें जी, ये थोड़ी सी तेज़ मूविंग जो है वो बादलों की मैंने एक छोटा सा क्लिप बनाया है। आई होप आप लाइक करेंगे इसको। How was your trip, brother? Explain my few words, brother. It was fantastic. My very first time I do hiking and won't be the last time. Thank you. लो जी सर जी, बताएं आप भी। All good, son. अच्छा, Enjoyed. अच्छा, चलें जी। अभी तो कौन पहाड़ी स्वाद ही आ गया, मजा रिड़ते गए अभी नौ से उत्तर मुबशर पुत्र, मजा आ गया।